नमस्कार दोस्तों, रेखा दास ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ एक होम रेमेडी शेयर करूँगी। अगर आपको सर्दी खांसी का प्रॉब्लम है तो आप इसे पीने के बाद ही 5 मिनट में फ़ायदा देखेंगे। आजकल जिस तरीके का बाहर मौसम चल रहा है, अगर हम लोगों को नॉर्मल खांसी जुकाम भी होते हैं तो हम काफ़ी ज़्यादा डर जाते हैं। तो ये वाले जो घर में रेमेडी मैं शेयर कर रही हूँ, इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। नॉर्मल जो खांसी जुकाम है वो आपके 2 मिनट में गायब हो जाएगा। तो वीडियो देखिए, अच्छा लगे तो दोस्तों में शेयर कीजिएगा और वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है 2 छोटे अदरक का टुकड़ा। इसे हमें ग्रेट करके लेना है। तो सभी चीज़ों को मैं अभी साइड में रख दूँगी। 1 साल के बच्चे से लेके बड़े बुजुर्ग सभी ले सकते हैं इसे। अगर आप इसे 1 साल के नीचे बच्चों को देना चाहते हैं तो आप डॉक्टर के सलाह के बाद ही इसे दें। तो सबसे पहले हमें अदरक को ग्रेट करके लेना है। अदरक को मैंने छीलने के बाद अच्छे से वॉश कर लिया था। देखिए, अदरक को ग्रेट करने के बाद कोई भी साफ कपड़ा ले लेंगे हम, जिसमें हमें इसे रख के इसका हमें बस रस लेना है। तो कोई भी आप साफ कपड़ा ले लीजिएगा, कटोरी ले लेंगे और इसका रस इस तरीके से निचोड़ लेंगे। तो आप देख सकते हैं 1 चम्मच हमारे अदरक का रस निकले हैं। अब हम यहाँ पे लेंगे 20 काली मिर्च, 10 लिया है हमने लौंग। लौंग के जो ऊपर फ्लावर बने होते हैं ना, उसी के साथ हमें 10 लौंग लेना है। अब लौंग की जगह दालचीनी का भी यूज़ कर सकते हैं। आप इसे इसमें डाल के कूट सकते हैं, नहीं तो आप इसे मिक्सी में भी पीस सकते हैं। जो भी आपको आसान लगे आप उसमें इसे पीस लीजिएगा। तो मैं इसे अच्छे से पाउडर बना लूँगी। तो अच्छे से हमने इसे पीस लिया है। अगर आप 2 साल के नीचे बच्चों को दे रहे हैं तो आपको इसका 4 हिस्से का 1 हिस्सा देना है। जैसे 4 हिस्सा कर लिया। इसका 1 हिस्सा बस बच्चों को देना है। लेकिन 2 साल के नीचे बच्चों को बिल्कुल भी मत दीजिएगा। डॉक्टर के सलाह के बाद ही आप दे सकते हैं। और यहाँ पे मैंने आपने देखा 1 चम्मच पूरा ले लिया। ये बड़े बुजुर्ग के लिए है और बस इस बात का ध्यान रखना है, बच्चों को दे रहे हैं तो 4 हिस्से का 1 ही हिस्सा देना है। अब हम यहाँ पे डालेंगे चुटकी भर सेंधा नमक। देख सकते हैं, हल्दी बिल्कुल चुटकी भर लिया है और 1 चम्मच शहद। सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कभी भी आपको खांसी हो तो आप इसे बना के तुरंत ले सकते हैं। 2 मिनट में आपको खुद ही फ़ायदा दिखेगा। तो बस अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, तो फ्रेंड्स, अगर आपको खांसी जुकाम का प्रॉब्लम है तो इस रेमेडी को आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। उम्मीद है आपको अच्छा लगेगा। तो कैसा लगा आज का नुस्खा आप नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगे तो लाइक कमेंट कीजिएगा और अपने दोस्तों में मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो नए वीडियो के साथ हम फिर से मिलेंगे। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा और चेहरे पे हमेशा स्माइल रखिएगा।